हेलो दोस्तों, क्या आप भी गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस लेना चाहते हैं बट आपका इतना बजट नहीं है? तो यहाँ पर मैं लेकर आया हूँ एट लो कॉस्ट बहुत बढ़िया जेब्रोनिक्स का हमारे पास कीबोर्ड एंड माउस है विथ वेरिएंट कलर्स। इसमें आपको मल्टीपल कलर्स मिल जाएंगी एंड इसके प्लेएबल साउंडेबल कीबोर्ड मिल जाएगा जो जिस पे काम करने का मज़ा ही अलग है। एंड इसका माउस की हम क्या ही बात करें, माउस तो बिल्कुल शानदार है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे पास यहाँ पर बॉक्स पड़ा है इसका, एंड इस बॉक्स को देखते ही पता चल जाता है कि ये कीबोर्ड और माउस का वैरायटी क्या होगा, कितना शानदार होगा। तो ये हमारे पास कीबोर्ड एंड माउस पड़ा है, तो चलिए अब हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों ये हमारे पास कीबोर्ड है और इसके साथ हमें मिलता है एक बहुत ही शानदार माउस। तो ये है हमारा जेब्रोनिक्स का कीबोर्ड एंड माउस। इसके बाद जब आप इसको टर्न करते हो तो यहाँ पे उसके कुछ फीचर्स लिखे हुए हैं, आप वो पढ़ सकते हो। जैसे इसमें मैं आपको पढ़ाता हूँ, 2 स्टेप स्टैंड, गोल्ड प्लेटेड USB, मल्टी कलर LED, ब्रेडेड केबल, 104 कीज है, एल्युमिनियम बॉडी है, USB इंटरफेस, इंटीग्रेटेड हॉट कीज मिल जाते हैं आपको एंड रुपीज़ विद रुपी की। तो ये आपको कुछ स्पेशल फीचर मिलते हैं। और अब बात करते हैं माउस की, तो माउस में कुछ आपको स्पेशल फीचर ये मिलते हैं कि DPI है इसमें। अब DPI का मतलब होता है डॉट्स पर पिक्सल्स। तो यहाँ पर आपको मिल जाते हैं USB इंटरफेस, डेट मीन्स आपको ये USB में के साथ मिलेगा, गोल्ड प्लेटेड USB, ब्रीथिंग LED, ब्रेडेड केबल एंड 6 बटन्स। अब 6 बटन्स कौन से हैं ये मैं आपको बाद में दिखाता हूँ। तो यहाँ पर उसके कुछ फीचर्स लिखे हैं, जब हम ये बॉक्स को सीधा करते हैं तो आप यहाँ पर पढ़ सकते हो। तो जेब्रोनिक्स का ट्रांसफॉर्मर है एंड ये बहुत ही, इसके जो कीज है बहुत ही सॉफ्ट हैं। एंड इसके बाद हम आपको इसको खोल के दिखाएंगे। तो इंटीग्रेटेड मीडिया कंट्रोल्स है, मल्टी कलर LED विथ 4 मोड्स, 3 लाइट्स एंड 1 ऑफ मोड। तो यहाँ पर कुछ फीचर्स हैं, आप इसको पढ़ सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब हम क्या करते हैं, अब हम इसको करते हैं ओपन। तो बॉक्स को सीधा किया एंड यहाँ से नीचे से इसका है, और दोस्तों ये है इसका सेटअप। तो यहाँ पर है माउस, ये जैसे वायर मैंने यहाँ पर खोल के रखी हुई थी, तो ये इसके साथ ये वायर इसकी बांधी गई होती हैं। और ये है इसका माउस। तो माउस इसका बहुत ही शानदार है, आप देख सकते हैं। एक इसके साथ मिल जाएगा आपको 1.5 mm की केबल एंड ये है इसका बहुत ही शानदार माउस। नीचे आपको इसमें एल्युमिनियम मिल जाएगा फॉर होम एंड ऑफिस यूज़, जेब्रोनिक्स एंड ये बहुत ही शानदार। अब हम बात करते हैं तो इसका लुक तो देखने में दोस्तों बहुत ही ग्रेट है। एंड यहाँ पर आपको ये बटन मिल जाते हैं, 1 2 3 4 5 6। और जो ये 2 बटन हैं ये होते हैं इसके डॉट्स पर पिक्सल्स को कंट्रोल करने के लिए, DPI को कंट्रोल करने के लिए। अब जब आप गेम खेल रहे होते हो तो उसमें पिक्सल्स की बात होती है, तो ये पिक्सल्स को कंट्रोल ये दोनों बटन से करते हैं। और ये स्क्रॉलिंग के लिए काम आता है एंड ये बटन उसका कलर चेंज करने के लिए काम आता है। तो चलिए अब हम कीबोर्ड देखते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसको खोल के रखा था, बहुत ही शानदार पैकिंग की गई होती है इसकी। एक बार खुल जाए तो दोबारा इसकी पैकिंग करनी मुश्किल होती है। तो ये है इसका कीवर्ड्स एंड इसके बहुत ही सॉफ्ट कीज हैं, आप चला के देख सकते हो। ये बहुत मज़ा आता है इस पे काम करने का। तो जैसे यहाँ पर आप इसका साउंड सुन सकते हो, साउंड पर भी काम करने का मज़ा आता है। विदाउट साउंड कीबोर्ड तो फिर तो वो वर्थलेस हो जाता है, कोई मज़ा ही नहीं आता। यहाँ पर इसके कुछ कीज मिल जाते हैं, जैसे F11 के साथ यहाँ पर कुछ इसके मल्टीमीडिया कीज मिल गए हैं। तो आप देख सकते हो इसकी एल्युमिनियम बॉडी है, तो ये जल्दी टूटेगा नहीं, इसके चांसेस बहुत कम है टूटने के। यहाँ पर आपको ये
इसकी न्यूमेरिक कीज़ मिल जाती हैं और यहाँ पर न्यूमेरिक, कैप्स लॉक, स्क्रॉल एंड यहाँ पर विंडो का ऑप्शन मिल जाता है। जब हम इसको घुमाते हैं तो यहाँ पर आपको 2 स्टेप स्टैंड जैसे ये है, ये मिल जाता है आपको एंड आप इसको ऐसे ओपन क्लोज कर सकते हो। एंड दोस्तों इसका लुक बहुत ही सही है। अब हम करते हैं इसको अपने कंप्यूटर के साथ कनेक्ट। तो दोस्तों यहाँ पर मेरे पास 2 USB का सिर्फ अटैचमेंट है। मेरे पास लैपटॉप है, ये HDMI केबल लगता है और यहाँ पर इथरनेट केबल लगता है और यहाँ पर रिकॉर्डिंग के लिए माइक लगा सकते हो या फिर आप हेडफोन लगा सकते हो। तो यहाँ पर आप इसको लगाएंगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे आप इसको USB में लगाएंगे। हम दोनों USB को यूज़ कर लेते हैं एंड तो चलिए हमने यूज़ कर लिया एंड जैसे ही हमने यूज़ किया इसमें यहाँ पर लाइट आ गई है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम अपना ये ओपन करते हैं एंड हमारे माउस में भी लाइट आ चुकी है। ठीक है दोस्तों, अब ध्यान से देखना, ये अब कलर चेंज करता है, ये कलर चेंज करता रहता है ये माउस। हमने सिर्फ उसको कनेक्ट किया है एंड ये कलर चेंज कर रहा है एंड इसमें आपको बहुत बढ़िया से आपको मल्टी वेरिएंट कलर मिल जाते हैं, ट्राई कलर मिल जाते हैं, ब्लू, ग्रीन एंड इसमें आपको येलो यहाँ पर मिल जाएगा और यहाँ पर रेड मिल जाएगा। यहाँ पर स्क्रॉल का है, कैप्स लॉक का है, आप और इसको क्लिक कर सकते हो, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो अब हम अगर मान लो इसका कलर चेंज करना चाहते हैं तो इसका कलर आप यहाँ पर ये बटन है, आप इस बटन के थ्रू आप इसका कलर चेंज कर सकते हो। तो जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया एंड इसका कलर चेंज हो गया, फिर से क्लिक करेंगे कलर चेंज हो जाएगा। अगर आप चाहते हो कि इसमें लाइट ना आए तो आप यहाँ पर क्लिक करोगे एंड ये लाइट आनी बंद हो जाएगी, फिर क्लिक करोगे एंड ये 3 कलर का इसका वेरिएंट है, आप यूज़ कर सकते हो। एंड दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, आप यहाँ पर फंक्शन की एंड अब ये यूज़ करोगे तो देखना अब ये कलर इसका ऑटोमेटिकली चेंज होता रहेगा। एंड अब दोस्तों ये थी इसके लुक की बात एंड अब हम करते हैं इसके फंक्शंस की बात। तो चलिए हम अपना लॉक यहाँ पर खोल लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा लॉक खुल चुका है एंड अब हम इसके ऊपर काम करना स्टार्ट करते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर विंडो प्रेस किया एंड खुल गया। तो दोस्तों अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं तो आपको फंक्शन की यूज़ करके आपको ये मल्टीमीडिया की असेस करना पड़ेगा। तो यहाँ पर हमारे पास बटन है कैलकुलेटर का, तो आप फंक्शन की यूज़ करके आप कैलकुलेटर प्रेस करोगे तो यहाँ पर हमारा कैलकुलेटर खुल जाएगा। एंड दोस्तों हमारा ये माउस तो है ही शानदार बहुत इसका। तो चलिए अब हम इसके दूसरे मल्टीमीडिया कीज़ देख लेते हैं। तो जैसे अगर मैं फंक्शन यूज़ करके वॉल्यूम यहाँ पर कम कर सकता हूँ, बढ़ा सकता हूँ, म्यूट कर सकता हूँ, यहाँ पर पॉज कर सकता हूँ, तो ये रिफ़्रेश का है एंड ये बहुत कुछ इसमें ऑप्शन मिल जाते हैं। डायरेक्ट आपको होम स्क्रीन पे जाने का मिल जाता है, ईमेल का मिल जाता है एंड यहाँ पर दोस्तों प्रिंट, सिस्टम रिक्वायरमेंट, स्क्रॉल लॉक एंड पॉज ब्रेक, पेज अप, इंसर्ट, आपको सब बहुत बढ़िया सेटअप इसका मिल जाता है। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड माउस का सेटअप है, कोडिंग के लिए, गेमिंग के लिए बहुत बढ़िया है। तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। इसके कलर ऑटोमेटिकली चेंज हो रहे हैं। अगर मैं फिर से इसके ऊपर क्लिक करूं तो अब ये चेंज नहीं होंगी। तो दोस्तों कैसा लगा? इसका रेट है सिर्फ 1400 का ये कीबोर्ड एंड माउस का सेटअप है। तो दोस्तों बहुत ही शानदार है, मेरा पर्सनल रिव्यू है, बहुत ही शानदार है। तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। तो रही बात दोस्तों, जैसे यहाँ पर ये बटन है, इसके ऊपर आप क्लिक करोगे तो ये इंडिकेट कर रहा है एंड उसके बाद ये ऑटोमेटिकली कलर इसका चेंज करने लगेगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारा स्क्रॉल लॉक है, बहुत बढ़िया है। तो दोस्तों इसके साथ आपको 1 साल की वारंटी मिल जाती है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत बढ़िया है, मेरा पर्सनल रिव्यू है
मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करूँगा कि आप ये कीबोर्ड माउस यूज़ करें।